हेलो एवरीवन, आई एम गुरप्रीत। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल सासी फीस द टेस्ट हब। आज की हमारी रेसिपी है स्पाइसी टैंगी ग्रिल चिकन। आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं स्पाइसी टैंगी ग्रिल चिकन। स्पाइसी टैंगी ग्रिल चिकन बनाने के लिए हमने लिया है 500 ग्राम्स ऑफ चिकन। मैंने सिर्फ लेग पीसेस का यूज़ किया है, आप चाहें तो इसमें थाई पीसेस भी ऐड कर सकते हैं। हमें इस चिकन को सिर्फ एक विसल दिलानी है और कुकर में हम वाटर बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे। स्पाइसी टैंगी ग्रिल चिकन बनाने के लिए हमें चाहिए 200 ग्राम्स ऑफ हंग कर्ड। इसमें बिल्कुल भी वाटर नहीं होना चाहिए। 3 टेबलस्पून ऑफ मैदा, 2 टेबलस्पून ऑफ कॉर्नफ्लोर, 3 टेबलस्पून ऑफ जिंजर गार्लिक पेस्ट, 3 टेबलस्पून ऑफ कोरिएंडर पाउडर, 2 टेबलस्पून ऑफ गरम मसाला, 2 टेबलस्पून ऑफ कस्तूरी मेथी, 2 टेबलस्पून ऑफ क्यूमिन पाउडर, 1 टेबलस्पून ऑफ ब्लैक पेपर पाउडर, pinch of orange red color, salt to taste and 2 tablespoon of red chili powder. So हमारा चिकन अब बॉईल हो गया है। ना चिकन हैज़ अ टेंडेंसी कि जब भी हम चिकन को बॉईल करते हैं या विसल दिलाते हैं इट लीव्स वाटर। मैंने उस वाटर को स्ट्रेन कर लिया है। आप चाहें तो उस वाटर का यूज़ चिकन सूप बनाने के लिए भी कर सकते हैं। अब हम इस स्पाइसी टैंगी ग्रिल चिकन का मैरिनेशन रेडी करते हैं, जिसके लिए हमने लिए हंग कर्ड। हम ऐड करेंगे इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट, मैदा, कॉर्नफ्लोर, सॉल्ट टू टेस्ट, रेड चिली पाउडर, ब्लैक पेपर पाउडर, कोरिएंडर पाउडर, गरम मसाला, क्यूमिन पाउडर, कस्तूरी मेथी एंड पिंच ऑफ ऑरेंज रेड कलर। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सो हमारा मैरिनेशन रेडी है। आप देख सकते हैं मेरा मैरिनेशन जो है उसकी कंसिस्टेंसी कितनी थिक है, क्योंकि मैंने इसमें हंग कर्ड का यूज़ किया था। अब हम 1 बाय 1 इसके अंदर चिकन पीसेस ऐड करेंगे। अब हमारा चिकन मैरिनेट हो गया है। अब हम इसे रेफ्रिजरेट कर देंगे फॉर अराउंड 4 to 6 आवर्स। इफ़ यू वांट आप चिकन को विदाउट बॉयल भी यूज़ कर सकते हैं, बट उसके लिए आपको मैरिनेट करके 10 to 12 आवर्स के लिए रेफ्रिजरेट करना होगा। सो 4 to 6 आवर्स हो गए हैं और हमारा चिकन अच्छे से मैरिनेट हो चुका है। अब हम इसे ग्रिल कर लेंगे। ग्रिल करने के लिए हम सबसे पहले अपने ग्रिल पैन में ऑयल ऐड करेंगे। इफ़ यू वांट आप अमूल बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने ऑयल का यूज़ किया है। अब हम इसके अंदर चिकन पीसेस को रखेंगे। हम इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे रखेंगे। बस चिकन पीसेस को टर्न कर देंगे ताकि ये दोनों साइड से अच्छे से ग्रिल हो जाए। तो स्पाइसी टैंगी ग्रिल्ड चिकन इज़ रेडी टू सर्व। Sprinkle some chaat masala and lemon juice. Serve with green chutney. Thank you for watching my video. More tasty recipes to come soon. Do not forget to like, subscribe and share Sassy Feast the Taste Hub. Thank you.